हेलो फ्रेंड, कैसे आपसे मूवी का तो क्या मस्त होंगे। तो आज थी मेरी थोड़ी तबीयत खराब, इसलिए पापा मुझे नेबुलाइजर करवा रहे हैं। चलो तो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग। हमारी गौरी का ब्लॉग स्टार्ट करने का तरीका बहुत बढ़िया है, तो हम उससे स्टार्ट करते हैं जब वो साथ में होती है। और आज हम कोई ब्लॉग नहीं डाल पाए किसी चीज़ का, क्योंकि थोड़ी घर में दिक्कत थी। दोनों ही बच्चों की तबीयत बहुत ख़राब चल रही है और खांसी जुकाम बलगम कंजेशन बहुत हो रखा है। तो थोड़ा हम उसमें बिजी थे, रात में बहुत जागे बच्चों के साथ, बच्चे भी नहीं सो पाए। तो इसलिए हमने कहा कि आज कुछ नहीं डालते हैं। लेकिन फिर हमें लगा कि क्योंकि बहुत सारे पेरेंट्स हैं जिनके साथ ये दिक्कत आती है, जिनके बच्चे बीमार होते हैं, तो जो हम एक रेमेडी अपना रहे हैं डॉक्टर से सलाह लेके, हमने कहा आपसे भी शेयर करें ताकि आप लोग भी कुछ उसको यूज़ कर सकें अगर दिक्कत आती है ऐसी। तो आज हम यूज़ कर रहे हैं, हम घर लेके आए थे नेबुलाइज़र। ये इस कंपनी का नेबुलाइज़र है। तो आज हम नेबुलाइज करेंगे। वैसे क्या होता है, नेबुलाइज़र हम जाके किसी केमिस्ट के यहाँ डॉक्टर के यहाँ कराते हैं, लेकिन अगर आपको बहुत बार नेबुलाइज करना पड़ रहा है, दिन में 2-3-4 बार, तो आप बार बार नहीं जा सकते हो। तो इसलिए हम नेबुलाइज़र की मशीन खरीद के ले आए। तो ये कुछ इस टाइप की मशीन है। ये मशीन है, इसको हमने कनेक्शन दे रखा है तार से जोड़ के। एक पाइप होता है इसमें, और ये इसका मेन पार्ट होता है। इसमें यहाँ पर दवाई भरी जाती है, इसको खोल के इसके यहाँ पर दवाई डाली जाती है। तो इसमें हमने दवाई डाल रखी है। फिर इसको हमने यहाँ पर जैसे जोड़ लिया, और ये इसके मास्क होता है। ये कोशिश करा करिए कि सबका पर्सनल रहे। तो ये इसका मशीन का 2 मास्क तो ऑलरेडी आते हैं, आप और मास्क भी ले सकते हैं। तो हमने ये मास्क लगा दिया। अब ये नेबुलाइजिंग मशीन तैयार है काम करने के लिए। तो आपको दिखाते हैं कैसे काम करती है। और हमारी गिन्नी बहुत बढ़िया बच्ची है, ये खुद ही कर लेती है नेबुलाइज अपने आप को। और डोज जो होती है इसमें जो डाली जाती है, वो डॉक्टर आपको प्रिस्क्राइब करता है, वही डोज डालनी चाहिए। अपने मन से इसमें डोज यूज़ नहीं करनी चाहिए। तो आप ही डॉक्टर की सलाह के बाद ही यूज़ करें। हमें डॉक्टर ने रिकमेंड किया था, हम तभी यूज़ कर रहे हैं इसको। लो जी पकड़ो। अब ये देखिए, हमने इसको यहाँ पर गिनी ने पकड़ लिया, हमने मशीन को ऑन करा और ये नेबुलाइजिंग स्टार्ट हो गया। तो ये नेबुलाइजेशन हम तब करते हैं जब आपके यहाँ चेस्ट में बहुत बलगम भर जाता है, कंजेशन बहुत होता है, दवाइयों से वो कंट्रोल में नहीं आ पा रहा होता है। तो इसे नेबुलाइज करते हैं ताकि दवाई सीधा आपके चेस्ट में जाए और उस पर ज़्यादा इम्पैक्ट पड़े। इसे नेबुलाइज ही किया जाता है। आप देख सकते हैं इससे दवाई निकल रही है। तो ये दवाई ये नाक के थ्रू होते हुए चेस्ट में जाती है। तो ये है आज का ब्लॉग। अभी हम इसको कंटिन्यू रखेंगे, आपको हम ज़्यादा दिखाएंगे नहीं है, आप लोग बोर हो जाओगे। तो उम्मीद करता हूँ थोड़ा नॉलेजेबल रहा होगा ये ब्लॉग। आज का छोटा सा शॉर्ट ब्लॉग था ये। और आप भी प्रे करिए कि गिन्नी बहुत जल्दी ठीक हो जाए। गिन्नी और मिन्नी हमारी दोनों परियाँ, तो आप लोग भी इसलिए प्रे करिएगा प्लीज़। और आपसे मिलते हैं किसी और नेक्स्ट ब्लॉग में। तब तक के लिए चैनल को लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए और शेयर करिए। और हिमांशु योशी उत्तराखंडी चैनल से अपना प्यार बनाए रखिए। बाय बाय। बाय बाय। बाय।